नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टिप्स हिंदी में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे खांसी के इलाज के बारे में। इसे जानने से पहले हमारे ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल बटन को दबाना ना भूलें। खांसी का असरदार इलाज है लौंग से। लौंग एक नेचुरल एंटीबायोटिक है। कई तरीके की इन्फेक्शंस को भी जड़ से ख़त्म कर देता है ये लौंग, और खून को भी साफ करता है। लौंग मुंह के अंदर के सारे कीटाणुओं को खत्म कर देता है, इसीलिए ये बहुत असरदार है। आप जानते हैं कैसे खांसी के लिए लौंग को इस्तेमाल करना है। इसे चाहिए 1 कप पानी और 4 लौंग। 1 कप पानी में 4 लौंग डालकर अच्छे तरीके से उबालना चाहिए। जब लौंग का रंग पानी में आना लगेगा और पानी हल्का भूरा हो जाएगा, तब गैस बंद कर लीजिए। थोड़ा देर के लिए लौंग को इस पानी में ही रहने दीजिए। ऐसा करने से लौंग का पूरा सत्व पानी में आ जाएगा। अब पानी को 1 कप में छान लीजिए। इस तरह करने से आपको आपका खांसी के लिए दवा तैयार हो जाएगा। इस पानी को आप चाय की तरह पीना चाहिए, यानी कि सिप सिप से पीना चाहिए। इस चाय को आप गर्म ही पीना चाहिए। पूरा ठंडा होकर पीने से इसका असर नहीं रहेगा। इसे दिन में 2 बार यानी कि सुबह शाम पी सकते हैं। ऐसे करने से पहले दिन ही खांसी से आपको आराम मिल जाता है। 3-4 रोज लगातार इसका इस्तेमाल करने से आपका खांसी जड़ से खत्म हो जाएगा। और लौंग शरीर का अंदर से सफाई भी करता है, मतलब शरीर के केमिकल को भी बाहर निकाल देता है। तो दोस्तों, ये था लौंग की रेमेडी खांसी के लिए। मानते हैं कि ये वीडियो आपको मदद आएगा। फिर मिलते हैं नया वीडियो में। हमारे ये वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। फिर मिलते हैं नया वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।